माइक्रो कंप्यूटर्स में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने एक ब्यूटीफुल पीसी बिल्ड किया है। आइए जानते हैं इसमें कंपोनेंट्स क्या यूज़ हुए हैं। Ryzen 5 का 8600G प्रोसेसर, B650M गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड, 16x2 32GB 6000 मेगाहर्ट्ज RGB रैम, SN 5000 WD 1TB SSD, दो फैन भी हमने इसमें यूज़ किए हैं जो बॉटम में लगे हैं, और एक थर्मल टेक का वाइट कलर का लिक्विड कूलर। ये टोटल एक वाइट थीम बेस्ड पीसी बिल्ड है। इसमें मॉनिटर भी वाइट कलर का यूज़ किया है और जो एसएमपीएस है वो भी वाइट कलर का यूज़ हुआ है। अगर आपको भी इस टाइप का बिल्ड लेना हो तो आप माइक्रो कंप्यूटर्स जरूर से संपर्क